अस्सलामुअलैकुम, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। गुलजार सन्स रूबी प्लाज़ा। ये आज हम वीडियो बना रहे हैं होंडा सिविक एक्स के ऑयल गेज की। ऑयल गेज होंडा सिविक एक्स 2017 में लगेगा, 2014 ट्राइबोन में लगेगा, 2009 रिबॉन में भी यही लगेगा। ये ऑयल गेज है। इसके साथ तमाम वैरायटी मिल जाएगी, टोयोटा के, सुजुकी के, वैगनार के, कल्टस के और तमाम गाड़ियों के ऑयल गेज मिल जाएंगे इसके साथ।